फैक्ट नंबर 1, विश्व में पक्षियों की लगभग 8,650 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से भारत में केवल 1,230 प्रजातियां हैं। फैक्ट नंबर 2, विश्व में तोते की लगभग 320 प्रजातियां पाई जाती हैं। फैक्ट नंबर 3, हमिंग बर्ड एक ऐसा बर्ड है जो कि पीछे की तरफ भी उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 4, न्यूजीलैंड में कई पक्षी ऐसे भी हैं जो कि अंधे हैं। फैक्ट नंबर 5, एक अनुमान के अनुसार साल 2000 में लगभग 63 लाख घरों में लगभग 6 करोड़ पालतू पक्षी थे।